दोस्तों, आपके लंग्स और गले में इन्फेक्शन, फ्लू इन्फेक्शन, निमोनिया, कोल्ड की वजह से फीवर और कफ से संबंधित कोई भी प्रॉब्लम है या फिर आपको टीबी की बीमारी है तो आप यूज कर सकते हैं डाबर कंपनी का सीतोप्लादी चूर्ण। ये और भी कंपनी का आता है, आप वो भी ले सकते हैं। इसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो हमारे बॉडी में कफ इकट्ठा हो जाता है उसको निकालने में हेल्प करते हैं और हमारे कफ से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं उससे निजात दिलाते हैं। जैसे कि इसमें जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो इसमें वंशलोचन है, माघ पिपली है, छोटी इलायची, दालचीनी, मिश्री, ये सारे इंग्रेडिएंट्स से मिलाकर ये बनाया जाता है और ये काफी अच्छा असरदार भी है। दोस्तों, अगर आप ये लेते हैं तो आपकी जो कफ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वो ठीक हो जाती हैं। हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप इसकी पूरी डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं और ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।